ये हायर का 32 इंच स्मार्ट एलईडी टीवी रिपेयर होने के लिए आया है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसके जो भी सप्लाई हैं, जैसे कि 12 वोल्ट ये फ्लक्चुएट कर रहे हैं और इसका एलईडी जो है पावर पावर का वो ब्लिंकिंग कर रहे हैं। तो ऐसा दोस्तों तभी होता है जब यहाँ आपके सप्लाई सेक्शन में जो ऑप्टो कपलर और टीएल 431 है, ये अगर ख़राब हो या लीकेज हो तो ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों अभी हमने मीटर से चेक कराया कि इसमें वोल्टेज अभी प्रॉपर बन रहा है, तो हमने इन्हीं दोनों कंपोनेंट को चेंज किया और चेंज करने के बाद हमारा सप्लाई स्टेबल हो गया। तो ये सेट हमारा चालू हो चुका है। तो कैसा लगा छोटी सी जानकारी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ।